पैसा कमा पा रही है, बी ऑनेस्ट एमिली जो है वो अपनी तरफ से सब लगा हुआ है, कर रहा है, बट ही इज नॉट अर्निंग राइट नाउ। वो जब बहुत सारा अपना खड़ा कर लेगा, एक एम्पायर होगा, तो उसको शूज के मिलेंगे। इंटरव्यू देखा मैं, उसने बोला अरे कमाया क्या मेरे वीडियो पे जो भी पैसा मैंने लगाया वो सारा पैसा बनता है, तूने लगाया क्या, मैंने कमाया क्या, मैंने गवाया क्या, मांगने को पैसा में घर तेरे आया क्या, हमें आया था तोहफा सताया था, भाई मानता था और तूने बताया क्या, मैंने कमाया क्या, मैंने जिंदा कमाया छोटे, समझ में आया क्या, समझ में आया क्या, समझ में आया क्या। अरे रमन का सलाम मानेंगे विवियन डिवाइन ने भी बोला था पार्टी में एनीवे पैसा कमाया क्या, 101 का तू खुद को बड़ा बोले मजा आ गया। लेबर से आने के बाद तेरा काम बना, लेकिन मेरा नाम और बनता इससे बना क्या, बिगेस्ट है तो तेरे सामने ही बहुत सारे वोट के सब पीपल चॉइस अवार्ड उठाया क्या, नहीं होना बुरा नहीं, लेकिन मेरे होते हुए खुद को बड़ा बोलना नहीं, बोलेगा है तो फिर असली इंडिपेंडेंट बन के दिखाने का, सोना चढ़ाने का, लेना लगाने का, हर महीना मेरे जैसा बंदा वीडियो बनाने का, कुर्सी रापरों को कुल्फा कराने का। समझ में आया क्या? क्या बोलने का बंदा, और वो कुर्सी रापर का नाम क्या है? MC Stan। MC Stan। सुन ममड़ा ममड़ा चप्पल का चमड़ा, टांगों को तोड़ूंगा करेंगा भंगड़ा, मुर्गी का टंगड़ा, मम्मा मम्मा का जादूत भी एक काम कर, आके मेरा मुंह भी घटना के पे, रेल फाटे पे, और MC Stan तू मेरे छाते पे, तेरे जितने जितने लोग सोच लगते हैं उन लोग को लटकाऊंगा तराजू के कांटे पे। समझ में आया क्या? आया क्या? एलियन के शक्ल के आवाज लागू। अबे मेरे माँ बाप नहीं बोलते पैसा दे घर पे, तू काहे को टेंशन ले रहा तेरे सर पे, 22 साल की उम्र में देख कहाँ पे हूँ, तू जहाँ पे है उससे भी वहाँ पे हूँ, आखिर देख जरा कैसे मैं जीता हूँ, बिना शोज किए महंगी चीजें खाता पीता हूँ, जीता हूँ, दिखावा नहीं करता, चुप रहता हूँ, मैं दावा नहीं करता, तो फायदा उठा रही पब्लिक, बनता की पब्लिक बोले तो तकलीफ, तकलीफ तो होनी है, बनता है हटेला है, जो भी ये साले खाता खुले आम पेला है, खेला है खेल मैंने खुद के तरीके से, सबके फ्लो एक ही तरीके के, सबको पता है कौन खुद के बलबूते पे, नंगे पैर निकला था लेकिन आज जूते पे, जो भी करता हूँ दिल से करता हूँ, सब कुछ मेरे खुद की कमाई का, गाड़ी ले सकता हूँ फिर भी मैं स्कूटी पे, क्योंकि अलग वजह तेरे भाई का, मुझसे कोई नीचे नहीं मुझसे कोई ऊपर नहीं, मुंबई की बोली में रात करना तुझसे नहीं, मुझसे और नेवी से सीखे ले, फिर जाके लिखे ले, तब जाके दिखे ले। समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? ये लोग ने पैसा कमा लिया, सब कुछ बना लिया, 4-5 साल के लिए मिलेंगी तालियां, उसके बाद गायब हो जाते बेचारे, इन्हें आर्टिस्ट ना बोलो, इन्हें बोलो विजय माल्या। समझ में आया क्या? ये पैसे के पीछे हाँ पागल है, इसलिए मुझे से ना खड़ा कर पाएंगे एम्पायर, मेरा ही स्टेडियम, मेरा ही मैच और मेरा ही रूल्स, और मैं खुद ही एम्पायर। बोलना मानेंगे ये डिस गाना नहीं है, जिसको लग रहा है ये डिस गाना है, ये डिस गाना नहीं है, सच्चाई गाना है, सच्चाई बोले देखो, बहुत दिन शांत थे लेकिन अभी और शांत नहीं होगा, मैं इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हूँ, और कोई है क्या यहाँ पे, है तो बताओ, करके दिखाओ मालूम है